नमस्कार दोस्तों, हम बताने जा रहे हैं ओप्पो A31 में कैसे रिंगटोन लगाया जाता है। जैसे दोस्तों मैं सेटिंग में लेके जा रहा हूँ। सेटिंग में जाने के बाद साउंड एंड रिंगटोन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों ये देखिए आ चुका है। दोस्तों आप 1 नंबर में लगाना चाहते हैं या 2 नंबर में। दोस्तों जिस सिम में भी आपको रिंगटोन लगाने की ज़रूरत है, जैसे मैं फ़िलहाल में 1 सिम में लगा के दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसमें से आप कोई सा भी रिंगटोन सेट कर सकते हैं। आप दूसरे नंबर सिम पर भी करना का चाहते हैं तो इस पर भी कर सकते हैं। दोस्तों मैं रिंगटोन सेट हो चुका है। दोस्तों आप यहाँ से 1 नंबर या 2 नंबर रिंगटोन सेट कर सकते हैं। दोस्तों आप चाहे तो मैसेज का भी टोन बदल सकते हैं। दोस्तों ये देखिए, आप जिस पे चाहे उस मैसेज पे दोस्तों आप बदल सकते हैं मैसेज का भी, जैसे मैं दोस्तों आपको करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए।